नमस्ते। मेरा नाम डॉक्टर नीरज श्रीवास्तव है और मैं एक ऑथर हूँ। मुग़ल हिस्ट्री पे लिखता हूँ ज़्यादा, बट अदरवाइज़ अक्रॉस ऑल जॉनर्स भी लिखता हूँ। मेरी सबसे फेमस किताब है डैगर्स ऑफ ट्रीज़न, जिसको कि कई बार इंटरनेशनल अवार्ड मिला है, इंक्लूडिंग एट द ब्रिटिश पार्लियामेंट। ये एक नई शुरुआत है आप लोगों से जुड़ने की, नया रास्ता है। और मेरे आराध्य हैं श्री बटुक भैरव, तो इसलिए इसकी शुरुआत मैं उनके साथ ही करता हूँ कि श्री भैरव एक बहुत उग्र देवता हैं, बहुत क्रोधी हैं, गुस्सैल हैं, पर उनका ऐसा नहीं है। जिस रूप में मैंने उनको समझने की और पाने की कोशिश करी है, वो उनका बटुक रूप है, जो कि एक बच्चे का रूप होता है। और बटुक भैरव रूप में वो भगवान शिव के बच्चे के अवतार भी माने जाते हैं। जैसे काल भैरव जो उनका रूप है, वो शिव भगवान का 5वां महारुद्र अवतार है। जैसे हनुमान जी 11वें रुद्र अवतार हैं, काल भैरव 5वें रुद्र अवतार हैं। पर बटुक भैरव जो हैं वो शिव भगवान के बाल रूप हैं। उन्हीं की तरह अपने माथे पे चंद्र धारण करते हैं, गले में उनके सर्प लिपटा हुआ है, एक हाथ में त्रिशूल है और बच्चे की तरह नाचते गाते चलते हैं। बटुक भैरव जी एक बहुत ही सौम्य और आनंददायी रूप है उनका, क्योंकि बच्चा कभी किसी का अनिष्ट नहीं करता है और बच्चा इतना सरल होता है कि अगर आप उनको 2 टॉफ़ी खिला दीजिए तो आपकी तुरंत चढ़ के आपकी गोदी में बैठ जाएगा। आप थोड़ा सा मुस्करा दीजिए, आपकी गोदी में आ जाएगा। इसी तरह बटुक भैरव हैं। इनको मैंने हमको 30 साल हो गए हैं इनकी। मैं साधना तो नहीं कहूँगा, साधना एक बहुत गाढ़ी चीज़ होती है, इट इज़ अ डिफ़िकल्ट थिंग। बट जो मैंने इनकी दीक्षा ली थी, जब उस समय जो हमको दीक्षा में दिया गया, इनका पाठ करना 11 बार रोज़ सूर्यास्त के बाद, वो अब ये ऑलमोस्ट 30 साल हो गए, मतलब कि 2 युग से ज़्यादा। तपस्या में या साधना में 12 साल का एक युग होता है, 2 युग से ज़्यादा हो चुका है इनकी प्रार्थना विनती करते हुए, इनसे जुड़ने की कोशिश करते हुए। और मैंने इनको हरदम बाल रूप में हंसते खेलते देखने की कोशिश करी है, क्योंकि जो इनके जो और रुद्र रूप हैं, रौद्र रूप हैं, उसमें तो न हम देखने के काबिल हैं, न हम संभालने के काबिल हैं। एक बच्चे की तरह इनको बटुक रूप में देखिए, इनकी पूजा करिए, इनको अपनी गोदी में बैठिए, बिस्किट खिलाइए, पानी पिलाइए। अगर आपको मन करे, आप अगर कोका कोला पी रहे हैं, आप इनको कोका कोला पिलाइए। जो आपको मन में, जो आप बच्चे के लिए करते हैं, वो इनके लिए करिए, और आपकी हर चीज़, आपकी हर मनोकामना सिद्ध होगी, आपकी हर परेशानी दूर होगी। इसको देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और अगर आपको ये पसंद आया है तो प्लीज़ इसको लाइक एंड सब्सक्राइब करिए। शुक्रिया।